कुरान कभी नहीं कहता औलाद से मोहब्बत करो, क्योंकि ये तो फितरत में करोगे, बल्कि रोकता है ज्यादा ना करो। इन्ना मिन अज़वाजिकुम व औलादिकुम अदुव्वन लकुम फाज़रूहु, ये जो तुम्हारे अंदर फितरी एक मोहब्बत है, इसके बिना पर वो तुम्हारे दुश्मन बन सकते हैं। उनकी मोहब्बत में तुम गलत काम करोगे, उनको अच्छे से अच्छा खिलाने के लिए तुम हराम कमाई के अंदर जो है हाथ डालोगे। लिहाजा रेस्ट्रेन करो, इस लगाम को खींच कर रखो। मोहब्बत एक हद से ज्यादा नहीं।